भोले बंदी पर धाम श्री सुना सहे पर प्रधान श्री सुना सहे i uh -oh. भवत् मम जरूरी है कि जरूर आए हैं ताकि जरूर रस्ता मन के मन द्वारा हज़रत लगाओ पहले मैं बोला था बाद उसी सब ने मिलके उच्च स्वर नाल बोलना है हरे राम हरे राम आग की पड़ी पुराने आस हरे, हरे राम हरे राम आचार्य श्री ग्रिपदास जी राम कहते राम ही हो गए फोश देख प्रहलादम दास गरीब जरे नहीं जा रहे लागी अजर समाधम हरे राम हरे राम श्री श्री बंदीश्वर महाराज जी की पावन पवित्र अमृत पई गुरुदानी मेरे परम पूजे प्राता स्मरणीय सतगुरु पुरी वाले की तीसरी जोत श्री गुरुदेव गौवा वाले श्री महाराज जी परम श्रद्धेय परम आदरणीय सभी महापुरुष देव बंदीश्वर साहेब पुरी वाले दे इस रूहानी दरबार में आए हुए प्रिय हो माता हो मेरे तो पहला स्वामी विश्व भारती जी अमृता जी थानू तो अपनी अंतस्तक वाणी के नाल शब्द के द्वारा भी प्रकचना के द्वारा भी तो निहाल कर रहे महापुरशा का एक ही लक्ष्य है, कि वो अपने प्रीतम प्यारे अपने इष्ट देव अपनी बाी के नी शब्दा के नाम उन्होंने सुशोभित करने की उन्होंस को कर कोशिश करते हैं हो, जीवन के हर पल बड़े ही अनमोल नहीं इस दौड़ा दौड़ी पागा पागी जीवन देने के बच्चे असी अपने शवास बल ध्यान नहीं देते जो कि अतिशय जरूरी है और तद सू समझ आएगी जो अस महापुरुषों की गुरुआ ने दे देते हुए देश की असी पालना करा जीवन चरितार्थ करें कल शबद स्वामी विश्व भारती जी ने अमिता जी ने जानू सुनाया ना रोको मेनू दुनिया वालो गुरुआ के दर बहन देव मैं तो हो गई गुरुआ जोगी सतगुर जोगी और सतगुर जोगी गुरुआ जोगी बहन देव मेरे दिल दिमाग बहुत ही स्पर्श है महर्षि ऋषि गुरुआ की रची हुई वाणी उन्होंने शब्द ही होंगे ने जो अंतकरण तो अंतस्थली तो प्रेम के नाल गाए जा ही कुछ होता है और जो प्रेम का नाए जाते स्पर्श कर ना रोको भी एक करो अपने जीवन कि कोई धर्म स्थान पर जाता है कोई गुरु स्थान पर जाता है कोई सत्संग लिये जाता है कोई सेवा ले है कोई तीर्थ ले है उन्होंने रोकिया ना करो जे तुम उनका सहयोग दोगे उसकी खुशी बनाओगे उसको इनकरेज करोगे हौसला दोगे तो भी उसका फल मिलेगा यदा कदा चलो जीवन के तो परिवार का कोई सदस्य सत्संग जाए तो कृतज्ञ हो गए थोड़े तो, तो बड़ी कृपा हो रही है कि तर तो परिवार सदस्य सत्संग माड़ी जगह नहीं जाए और जीवन के सब तो पहली पौड़ी पहली सोपान सीरी और सत्संग ही है रामचरित मानस जी की नमता भक्ति पहली लाइन यही उच्चारण करते प्रथम भक्ति संतन कर संगा। नौ प्रकार की भक्ति है लेकिन मैं इन्ना विवेचन नहीं करना लेकिन थोड़ा टच जरूर कर नौ प्रकार की नमता भक्ति का विवेचन सतपुर बंदीश्वर साहब जी ने बाणी किया है जो भक्ति है इंसान के हृदयच जब सत्संग जाना दहिया हो गया सत्संग में प्रेम हो गया तब प्रिय बंधो पहली भक्ति तो अट स्थिर हो गई बोलो हरि 100 हरि स्थिर के नाम दुनिया वाले नहीं नहीं रोकना नहीं तुसी नहीं रोक दे जो तुसी आए मैं तो उन्होंने कह रहा जो रोक दे ना वो आप जाने, ना किसी को जान दें क्योंकि उन्होंने दे बसती गल नहीं बही संस्कार ही नहीं है मैं कल तो देख रहा किेम बहुत सारी ऐसी संगत है जिन्हें को मैं कदम बुलाया नहीं होगा पर नहीं नहीं बुलाया नहीं तो जरूर देखा तो होगा दे विच प्रेम है आस्था है विश्वास है भाई वो तो अनु आस्था और विश्वास का संस्कार तो अनु आज सत्संग दे स्लेम टापरी दे दाना मंडी दे तो ले के आया सने महाराज जी ने अनन्य से पदत गाया गाया करते हैं, सानू खींच के ले आया तेरा प्रेम मैं प्यार भी करता हूं यह आज तक बुनियादी सानू खिंच के ले या तेरा प्रेम प्रेम नाल बुदा लगा लिया एक कशरस है वो प्रेम का ही पुजारी है वो प्रेम का ही पुजारी भाई जिसके अंदर विशुद्ध प्रेम है वो उस प्रेम का उपभोग करता है विशुद्ध प्रेम विशुद्ध प्रेम की डेफिनेशन की है परिभाषा की है विशुद्ध प्रेम की परिभाषा है विच देना ही देना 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 ही देना लेना ना जे लेना है देना है ये प्रेम नहीं निशुद्ध थोड़ा ध्यान देना जानते हो गुरु घर देन भी जानते हो तो खासा जा लेन भी जानते हो खासा जा एक व्यक्ति मैनु कह लग्या कहारा जाद नहीं कुछ चाहिए आया हो जा मैन चाहता मैं क्या की गल होगी क्या दो तीन सौ करोड़ चाहिए था। मैं क्या उन्हें पार लग जा जे वो खर्चेगा हो सकता पहले चले जाते आचार्य श्री गिरिविदास महाराज जी की वाणी का शब्द जोशी जी गा रहे कहा लगी मन थोड़े से जीवन का बहुत थोड़ा जीवन है कलजुग कलजूच कलजुग दे प्राणी की आयु बहुत कट है 8 नौ हजार बरे लगभग मैं अपने ही अंदाज न कह रहा कल युग आए हो गया अठ अठ नौ हजार केवल अठ नौ हजार ही उम्र हुई है लगभग कहीं तो शिशु है शिशु बहुत छोटा है जो फिर बालक बनना है फिर प्रौढ़ा जाना है फिर वृद्धि जाना है उस समय किस तरह ना होएगा हो सकता है उस समय आम न कि फिर आना पिया कई बार इस जिंदगी मुड़ के ना आना पाए इसी करके गुरुआ दरण बच्चे आया जाता है शरण क्यों आया जाता है समझ के जाओ घोरी वाले सत्संग गुरुआ द गुरुआ दरण ची समर्पित हाँ तन मन धन न्यों नाम लेंगे क्यों नाम बख्शिश करते हैं मालन की है सारंस की है। उदा सारंस यही है कि बार बार कितने जन्म ना लेना ले प्राप्ति कर लिया हमेशा सुखी हो जावगा इधरों आज भी आ रही देवत्यार कल रखा चुम भी नहीं लड़ने वास्ते बोलो बंदी शोर बंदी शोर को जयकारे की कोई जरूरत नहीं इतना ये तो सानू जरूरत है तो जय जयकार करोगे तो मे भी पॉसिबल हो सकता है तो भी जय कर इस करके प्रथम भक्ति संदन कर संगा ना रोको मैनु दुनिया वालों कम टू तो दी पॉइंट फिर उठी आना है किसी को चंगे शुभ कर्म करने वास्ते रोकना नहीं चाहिए जब तुम भेजोगे खुश हो गए तो अनु भी कुछ कमीशन मिल जाएगा तो अनु भी उधर जो कुछ मिलेगा जे खुद दे कट दे भी भेज देता फिर भी मिल जाएगा भेजा तो है ना पर भी वाले ने मुझे तो भेजया तो वो भी सोचे कि मैं ससिक जा रही हूं कुछ लेके आ वो भी सोचे करद ने गुस्से भेजा या प्रेम ने कुछ लैके आव और जो अनमोल वस्तु सत्संग शब्द है जिम्मे भारती जी कह रहे थे भी और जीवन चरितार्थ करा तो जिन्ह ने मेनु भेजा है उन्होंने भी मैं सुना के नुण नुण करा। बोलो मनेशी ऐसा करोगे फिर बहुत खुश होके भेज कि हाँ ये सुन के आए एक व्यक्ति कोई सत्संग चला गया कहने मैं सत्संग जाना वो कहते रहन दे मेरे काम बहुत है कहने ना मैं जाना है वो फिर क्या वो लड़ पिया वो बेचारे डर के कर दे कहने भाई जा चंगा तू चले गया सत्संग टाइम थोड़ा लग गया दो तीन घंटे रात को लेट आया ते और लेट फिर गया बार थोड़ा लालच हाथ मारी तो दूसरे ने कहा ना छेड़ी ना ही रात गुस्सा होके गया सत्संग सुन गया है फिर टाइम फिर बद गया ओ क्या दूसरी बार जोर न मारी कहते चंदर मैंने सुन दो मैं सत्संग आया फिर बेचारे चुप हो गए की कर तीसरी बार फिर क्या भाई उठता बहुत टाइम हो गया नींद पूरी हो गई तो फिर अखा मलद उठाया उठ के बैठ गया मंजे के थले नहीं उतरिया नींद फिर आई जाती उन्हें कहा नहीं हूँ नहीं सोना हूं काम करना है तेलू सत्संग भेजा परिवार का व्यक्ति बड़ा थोड़ा होशियार तो चलो डी चलो कि सत्संगे तो की की तो बड़ी हिम्मत नींद तो है कोई गल असी कर ला पर सू भी दस भी सत्संग सुन के आया अच्छा हम सुनया हो दसे जब सू कोई गल आ सर मर लग पाए ऐदा करके पोचन लग पाए भी तू गल समझ आस नोसता है कि तो सुनिया तो समझ गया जहाँ थोड़ा हशियार परिवार सुन के नीचे दस ना कि सुनिया एमें साल डाली कहता है तब फिर दोबारा फिर गया अच्छा नहीं तेन नहीं तेन याद नहीं, नहीं, नहीं सुनया कस सी, सीता राम की कि लगती सी